हेलो दोस्तों, जय श्री श्याम। कुक विद मोनिका में आप सभी का स्वागत है। तो आज जो बनाएंगे पालक की कड़ी। तो ये देख सकते हैं पालक है, मेरे टेरेस पे ही लगा हुआ है। तो मैंने गमलों में देखिए इस तरह से थोड़े थोड़े सीड्स डाल दिए थे, तो ये गम खूब अच्छे से देखिए ग्रो हो गया है। और इसकी मैं देखिए 2 से 3 बार पहले भी हार्वेस्टिंग कर चुकी हूँ पालक की। तो अब फिर से देखिए दोबारा से ये पालक हो गया था, तो मैंने सोचा कि क्यों ना सर्दियां हैं, सर्दियों में कड़ी बनाई जाए। तो देखिए जब भी आपको देखिए सर्दी खांसी या जुकाम लगता है तो आप इस कड़ी को जरूर बना के खाएं। क्योंकि देखिए दादी नानी के टाइम में अक्सर है डॉक्टरों के यहाँ कोई नहीं जाता था, वो सिर्फ इस तरह से देखिए पालक की कड़ी बनाकर खाते थे और आपका जो जुकाम है बिल्कुल एकदम वैसे छूमंतर हो जाएगा। तो आप भी मेरे कहने से एक बार इस तरह से बना के जरूर देखना। तो मैंने देखी मेरे टेरेस पे पालक लगा हुआ था, तो मैंने इसको अच्छे से तोड़ लिया है। तोड़ने के बाद इसको अच्छे से धोकर हमने कट कर लिया है, छलनी में इसका सारा पानी निकल जाए। मैंने इसको डाल दिया है। अब हम अपनी कढ़ी बनाएंगे। तो मैंने देखिए लोहे की कढ़ाई में डाल दिया है सरसों का तेल। तेल जैसे ही पक जाएगा तब इसमें डाल देंगे हम सौंफ। 1/4 चम्मच मैंने देखिए सौंफ डाल दी, 1/4 चम्मच मेथी, 1/4 चम्मच राई डाल दिया है। तो ये मैंने सारे डाल दिए हैं। अब इसी के साथ ही मैंने 1/4 चम्मच डाल दिया था हींग, और 2 से 3 सूखी लाल मिर्ची, और 2 मीडियम साइज की प्याज हैं वो डाल दिए हैं। जैसे ही प्याज का कलर चेंज होगा तब तक हमें इस प्याज को देखिए अच्छे से सेक लेना है। और इसी के साथ ही मैं 4 से 5 लहसुन की कलियां हैं जिसको मैं कूट कर डाल दूंगी, जिससे कि जो लहसुन का है काफी अच्छा फ्लेवर आएगा इस तरह से। तो आप भी इस तरह से देखिए इस कढ़ी को बना के जरूर देखना, यकीन मानिए इतनी टेस्टी कढ़ी बनती है। और मेरे तो घर में देखिए जब भी किसी को सर्दी जुकाम लगता है तो मैं इस कढ़ी को हमेशा इस तरह से बनाती हूँ, जो खाने में टेस्टी भी लगती है और देखिए हेल्थ के लिए भी अच्छी रहती है। तो आजकल तो देखिए जैसे ही हल्का सा भी खांसी जुकाम होता है तो सभी डॉक्टरों की तरफ भागते हैं। लेकिन पहले के टाइम में, दादी नानी के टाइम में देखिए इस तरह से डॉक्टर के यहाँ कोई नहीं जाता था। वो घरेलू इस तरह से नुस्खे करने करके देखिए अपनी जो जुकाम खांसी वगैरह सब ठीक कर लेते थे। तो आप भी इस तरह से देखिए इसको ट्राई जो करके देखना। तो मैंने देखिए जैसे ही प्याज का हल्का सा कलर चेंज हुआ तभी उसी में मैंने देखिए पालक डाल दिया। तो पालक को भी अच्छे से सेक लेना है ताकि पालक जो अच्छे से पक जाए, इसके अंदर कच्चापन ना रहे। तो मैंने पालक को भी इसके साथ सेक लिया है। इतनी पालक हमारा सिकता है इतने हम देखिए अपना जो घोल तैयार कर लेते हैं। मैंने देखिए दही लिया है, दही थोड़ा खट्टा ही लें। तो मेरा देखिए 2 दिन का दही था, ये काफी अच्छी तरह से खट्टा हो चुका था। इसमें मैंने 1 बड़ा चम्मच भर के डाल दिया है बेसन का। इसी के साथ ही हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर। सिर्फ यही देखिए मसाले डालेंगे। नमक मैंने अभी तक यूज नहीं किया है, नमक हम देखिए इसमें बाद में डालेंगे। और अब इस घोल को देखिए हमें अच्छे से देखिए घोल लिया है ताकि बेसन और सारे मसाले खूब अच्छे से घुल जाएं। और थोड़े से कलर के लिए मैंने डाल दिया था इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि जो हमारी कढ़ी का कलर है काफी अच्छा आएगा। और अब इसमें डाल देंगे हम इसमें 2 गुना पानी। तो मैंने देखिए 2 से ढाई गिलास इसमें अभी पानी के डाल दिए हैं, क्योंकि जितनी कढ़ी हमारी देखिए जैसे जैसे ये पकनी शुरू होगी ये अपने आप से थिक होने लग जाती है। तो आप देख सकते हैं कलर जो हमारा देख सकते हैं पहले बिल्कुल व्हाइट रंग में था, और जैसे जैसे इसका हल्का सा इसको पकना शुरू हुआ कितना येलो से अच्छा कलर आ गया है इसका। तो हमें इसको देखिए खूब अच्छे से पकाना है। तो इसको पकते पकते कम से कम आधा घंटा तो देखिए लगता ही लगता है, क्योंकि कढ़ी देखिए जितना कढ़ती है उतना ही अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर। और कढ़ी के अंदर देखिए देख सकते हैं आप साइड में जो किनारे जो परत आ जाती है इसको हमें कंटिन्यू इस तरह से निकालते रहना है। और देख सकते हैं कढ़ी हमारी कितनी बढ़िया से अच्छे से थिक हो गई है। तो कढ़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो आप भी इस तरह से सर्दियों में देखिए पालक की कढ़ी बनाकर एंजॉय करें। आई होप आपको जरूर पसंद आएगी। पसंद आए तो वो